ਫਗਵਾੜਾ ਦੇ ਸੇਵਲਾ ਹਸਤਾਲ ਵਿਖੇ ਇਲਾਜਯਾਦੀਨ ਇੱਕੋ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਟ੍ਰੇਨ ਵਿੱਚ ਸੀਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਏ ਝਗੜੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 20 ਦੇ ਕਰੀਬ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰਕੁੱਟ ਕਰਨ ਅਤੇ ਫਗਵਾੜਾ ਜੀਆਰਪੀ ਪੁਲਿਸ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਾ ਕਰਨ ਦੇ ਗੰਭੀਰ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਏ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਰੋਹਿਤ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਨ ਵੀ ਚਾ ਰਹੇ ਸਨ ਤਾਂ ਟ੍ਰੇਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੁਝ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨਾਲ ਸੀਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਝਗੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਕਤ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੇ ਪੂਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਾਰਕੁੱਟ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਗਵਾ जीआरपी दी टीम नुसारी ਗੱਲਬਾਤ ਦੱਸਦੀ ਤਾਂ ਉਲਟਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਵਾਈ ਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੀ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਉਹਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ પાસે ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਸਰ ਹਮ ਲੋਗ ਧਨਕੋਟ ਸੇ ਆ ਰਹੇ ਥੇ ਸਰ ਗਾੜੀ ਮੇਂ ਸੀਟ ਸੀਟ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੀ ਬਹਨ ਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹਿ ਜਗੜਾ ਕੀਆ ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ ਸੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਮੇਰੀ ਬੀਬੀ ਔਰ ਮੇਰਾ ਦੋ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਥਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਬਹਨ ਔਰ ਮੇਰੀ माँ और माँ को और बीबी को मारना शुरू किया लड़ाई झगड़ा में तो बाद में मैं आया तो मुझे भी मारा बाद में बा, बाद में इन्होंने हम हाँ लोग छुड़ा छुड़ा के बैठ गए तो बाद में इन्होंने जब फगवाड़ा से उतरे तो इन्होंने मेरे फगवाड़ा स्टेशन भी मारा जो मेरा भाई मेरे साथ मुझे लेने आया था उसको भी बहुत मारा कहाँ पे हुई लड़ाई है लड़ाई सर ये ट्रेन में हुई थी हम पठानकोट से आ रहे थे और जाना कहाँ था आपने फगवाड़ा जब फगवाड़ा उतरे तो फगवाड़ा जब हम उतरे तो इन्होंने इनके और साथी आए हुए थे जो पंद्रह बीस लड़के थे उन्होंने हमारी मेरी बहन मेरी माँ और मेरे भाई को मुझे बहुत मारा था कंप्लीट की इस मामले में लेके थे हाँ जी सर बोलो सही सी मौके से हाँ जी सर आई क्या प्रशासन से मांग रखते हैं आप सर हमें हिसाब फगवाड़ा तो कहाँ रहने वाले हैं आप जंडियाली के रहने वाले हैं जंडियाली हाँ तो आज सिविल हॉस्पिटल में आए देर रात क्या मामला क्या है सारा? तो हमारी फैमिली पठानकोट घूमने गई थी तो वहाँ से हम जैसे वहाँ पे इन किसी ने कम से कम तीस पैंतीस लोग थे फैमिली वाले उन्होंने इनके हमारी लेडीज़ के साथ बदसलूकी की थी तो उन्होंने हमको फ़ोन किया था कि ऐसे ऐसे करके हमारे साथ काफ़ी गलत व्यवहार किया गया है तो उसके बाद हमको फ़ोन किया था हम उनको रिसीव करने के लिए गए थे दो दिन भाई तीन गए थे हम तो वहाँ पर उन कम से कम उन्होंने पहले ही हथियार मंगाए हुए थे जैसे भी था तो उन्होंने हमारे ऊपर हमको अंदर बंद करके मारा है हमारे तीन चार भाई घायल है तो वो हमारे सभी फैमिली मेंबर हैं तो कितने लोगों ने आपके ऊपर हमला किया उसमें से कम से कम फैमिली में वैसे तो कम से कम पैंतीस जाने थे उसमें से से लेडीज़ भी थे और से कम से कम बीस जाने थे कोई पहचान सकते हैं हाँ, पहचान लोगों को हाँ जी कहाँ के रहने वाले कुछ पता चला बसंत नगर के है वो तो उस तो एरिए रहते हैं आपकी पहले भी कोई रंजिश है नहीं लड़ाई झगड़ा ऐसी कोई रंजिश नहीं है उनके साथ हमारी कोई रंजिश नहीं है इन्होंने बहुत गलत किया है हमारी फैमिली के साथ और प्रशासन से हम मांग करते हैं कि जिनके जो जो भी हमारी चोटें लगी हुई हैं उनके ऊपर कुछ इसके इस बयान पे खर्चा किया जाए या जा कुछ भी हमारे जो लेडीज़ के साथ गलत व्यवहार किया है इसके इस बयान खर्चा किया जाए